तो दोस्तों अभी आप लोग देख सकते हो कि मेरे हाथ में है ये स्पीकर जो कि 20 वाट और 4 ohms का स्पीकर है और ये स्वीडन कंपनी का है दोस्तों। एंड दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप इसको किस तरीके से ठीक कर सकते हो। यानी कि दोस्तों अगर आपका दोस्तों ये जो स्पीकर ये हमारा ख़राब हो गया है, यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हो कि इसके अंदर जो कॉइल लगी हुई है वो हमारा निकल आया है, यानी कि उसका जो ग्लू था वो भी हमारा निकल चुका है। एंड दोस्तों ये हमारा काफ़ी ज़्यादा पुराना भी हो गया था। एंड दोस्तों इसके अंदर जो टेंसिल वायर था तो वो भी हमारा ख़राब हो गया है। तो इसलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में मैंने आपको किस तरीके से आप स्पीकर को ठीक कर सकते हो, आज की इस वीडियो में मैंने आपको पूरी तरीके से ये बताया है। और दोस्तों मेन चीज़ दोस्तों ये है कि अगर आपकी मतलब ये वाला जो स्पीकर है यहाँ पर दोस्तों उसका एक वायर लगा होता है, ठीक है, जहाँ पर आप लोग देखते होंगे कि आप जब भी कोई नया स्पीकर खरीदते होंगे या फिर उसमें आपने देखा होगा कि यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे वायर लगे होते हैं, ठीक है। यहाँ पे कुछ इस प्रकार से वायर लगे होते हैं, दो नेगेटिव के लिए और पॉजिटिव टर्मिनल के लिए। तो वहाँ पर दोस्तों एक वायर हमारा टूट गया था, तो उसको भी मैंने किस तरह से जोड़ा है आज के इस वीडियो में मैं आपको वो भी बताऊंगा और दोस्तों किस तरीके से आप इसको ठीक कर सकते हो। तो दोस्तों मेरा नाम है विशुमन नायक और आप सभी लोगों का स्वागत है क्रिएटिव विशुमन नेक्स्ट जनरेशन में। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जल्द से कर लेना। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि ये है हमारा स्पीकर और दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये जो स्पीकर है ये हमारा 4 ohms और 20 वाट का है, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों लिखा हुआ है सब ऊपर, लेकिन दोस्तों अंदर में यहाँ पर आप लोग अगर ध्यान से देखोगे तो यहाँ पर सैटेलाइट स्पीकर लिखा हुआ है, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पर 3 इंच का ये स्पीकर है। तो दोस्तों इसमें प्रॉब्लम दोस्तों ये है कि सबसे पहले आपको मैं एक दिखा देना चाहता हूँ, ठीक है। इसके अंदर में दोस्तों ये इसका कॉइल है, ठीक है। ये अंदर में इसका हमारा स्पाइडर है दोस्तों। और दोस्तों इसके अंदर इसके अंदर कॉइल लगा हुआ है। तो दोस्तों इस कॉइल में दोस्तों ये वाली प्रॉब्लम है, आप लोग देख सकते हो। यहाँ पर दोस्तों इसका जो ग्लू है दोस्तों ये हमारा टूट चुका है, यानी कि ये अच्छी तरीके से हमारा निकल गया है दोस्तों, ठीक है। तो हमें सबसे पहले इसको सॉल्व करना होगा, यानी कि इसमें ग्लू लगाना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ ये आप देख सकते हो अच्छे से कि ये जो है हमारा स्पाइडर पर अच्छे से चिपक नहीं रहा है, ठीक है, और ये हमारा दब गया है। और दोस्तों दूसरा जो ये है वो फ्रेंड्स हमारा ये है कि इसमें दोस्तों ये वाला जो हमारा कोन है, ठीक है, इस कोन में दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख दो कि ये हमारा दब के यहाँ से थोड़ा फट गया है, ठीक है। तो हम इसको भी सॉल्व करेंगे और इसका जो कॉइल है वो भी हम थोड़ा सा सॉल्व करने की कोशिश यहाँ पे करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम करेंगे एंड यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि इसका जो टेंसिल वायर है, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि ये हमारा जो वायर है अंदर से ये हमारा बिल्कुल सही लग रहा है, ठीक है। ये जो हमारा अंदर पे जो वायर लगा हुआ है ये हमारा सही लग रहा है, लेकिन फिर भी दोस्तों सबसे पहले हम क्या करेंगे कि हम सबसे पहले इसको इसमें ऑडियो इनपुट देंगे और देखते हैं कि ये हमारा अच्छी तरह से चलता भी है यहाँ पर नहीं। अगर हमारा ये नहीं चलेगा तो फिर हम इसको निकालेंगे, और अगर चल भी गया तो भी मुझे पता है कि अच्छी तरह से वर्क नहीं करेगा, क्योंकि यहाँ पर आप लोग देख दो कि इसका जो यहाँ पे आई होप कि आपको अच्छी तरह से दिख रहा होगा कि यहाँ पे जो दोस्तों ये हमारा कुछ इस प्रकार से ख़राब हो चुका है, ठीक है। और दोस्तों इस तरीके से दोस्तों अगर इसको लगाएंगे तो फिर दोस्तों साउंड क्वालिटी अच्छी नहीं आएगी। यहाँ भी हमारा कुछ इस जगह से होगा तो स्पाइडर दोस्तों अच्छे से मूव नहीं होगा, जिसके कारण हमारा जो कॉइल है वो हमारा सही से सेट नहीं होगा इस मैग्नेट के साथ, ठीक है। और इस तरह से हमारा साउंड क्वालिटी ख़राब हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम इसमें ऑडियो इनपुट देते हैं एंड दोस्तों उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि हमारा किस तरीके से चलेगा। तो वैसे यार अभी आप लोग देख सकते हो कि मैंने इसको एम्पलीफायर से कनेक्ट कर लिया है। और दोस्तों ये जो एम्पलीफायर है दोस्तों ये मैंने खुद से बना है, यानी कि दोस्तों ये जो एम्पलीफायर है ये हमारा 60 वाट का है, ठीक है, यानी कि 30 + 30 वाट का ये हमारा एम्पलीफायर बोर्ड है, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देखें तो मैंने इसको लगा के भी रखा हुआ है। तो चलिए अभी मैं फटाफट से इसका साउंड टेस्टिंग आपको करके दिखाता हूँ, लेकिन दोस्तों इसमें साउंड नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने एक बार टेस्ट कर लिया था। तो चलिए दोस्तों अभी मैं फटाफट से साउंड को एक बार ऑन करके दिखाता हूँ। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, ठीक है, यहाँ पर मैंने लैपटॉप से इसको ऑन कर लिया है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर कोई भी साउंड नहीं आ रहा है, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ दिखा देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर वॉल्यूम दोस्तों हमारा 100 है, ठीक है, 100 है, लेकिन फिर भी हमारा अच्छे तरह से वर्क नहीं कर रहा। तो चलिए दोस्तों अभी मैं अपना माइक निकाल के यहाँ पर आपको साउंड मतलब सुनाने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो बिल्कुल भी इसमें साउंड नहीं आ रहा है दोस्तों, लेकिन दोस्तों यहाँ पे जरूर आ रहा है, लेकिन दोस्तों हमारे इस एम्पलीफायर बोर्ड में यहाँ पर आ रहा है, ठीक है। यहाँ पर हल्का हल्का सुनाई दे रहा होगा क्योंकि दोस्तों यहाँ पर कॉइल लगा हुआ है, ठीक है, लेकिन स्पीकर में हमारा कुछ भी आवाज़ नहीं आ रहा है, ठीक है। तो यानी कि दोस्तों हमारा स्पीकर ख़राब है। अभी मैं इसकी जगह पर एक अच्छा सा
नया स्पीकर आपको लगा के दिखाता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर अभी आप लोग देख सकते हो कि मैंने इसके जगह पर ये वाला सबवूफर को लगा लिया है, ठीक है, यानी कि वूफर को लगा लिया है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि ये हमारा अच्छी तरह से वर्क कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर ये हमारा स्पीकर वर्क नहीं कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको एक बार इसका जो साउंड टेस्टिंग है वो करके आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो तो चलिए दोस्तों अभी मैं इसको एक बार बंद करता हूँ। तो यहाँ पर मैंने बंद कर लिया है। एंड दोस्तों अभी मैं क्या करने वाला हूँ कि मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी पर सेट कर लेने के बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, ठीक है, मल्टीमीटर को मैंने यहाँ पर कंटिन्यूटी पर सेट कर लिया है, ठीक है। एंड दोस्तों सबसे पहले मैं आपको अच्छे वाले स्पीकर का यहाँ पर कंटिन्यूटी टेस्ट करके दिखाता हूँ। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर मैंने इसके पॉजिटिव पर और नेगेटिव पर कनेक्ट कर लिया है। एंड यहाँ पे दोस्तों कंटिन्यूटी हमारा अच्छे तरीके से आ रहा है। और दोस्तों अगर आपके पास कोई अच्छा वाला स्पीकर ना हो, सबवूफर ना हो और वूफर ना हो, तो फिर आप दोस्तों डीसी मोटर का भी यहाँ पर कुछ इस प्रकार से यूज कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं यहाँ पर डीसी मोटर का भी यहाँ पर यूज करके आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर भी हमारा अच्छे तरीके से कंटिन्यूटी आ रहा है। लेकिन दोस्तों हमारा जो स्पीकर है, ठीक है, जो कि हमारा टोटल साउंड ही इसमें नहीं आ रहा है, वहाँ पर जब मैं यहाँ पर इसको कनेक्ट करता हूँ। और हाँ दोस्तों एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पर आप रेड कलर के वायर को इधर से लगाओ, ठीक है, यहाँ पर ब्लैक कलर के वायर को यहाँ पर लगाओ, ठीक है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आप इधर से भी लगा सकते हो या फिर उधर से भी कुछ इस प्रकार से करके लगा सकते हो, इससे कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा। बाकी दोस्तों आपका स्पीकर या फिर सबवूफर या फिर मोटर, ठीक है, वो सही रहना चाहिए। यहाँ पर आप मोटर नहीं दोस्तों, ठीक है, यहाँ अभी हम स्पीकर के बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसको जैसे कनेक्ट किया है, चलिए दोस्तों आपके लिए मैं यहाँ पर नेगेटिव को नेगेटिव में और पॉजिटिव को पॉजिटिव में यहाँ पर अच्छे से लगा के आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पर लिखा हुआ है पॉजिटिव और यहाँ पर लिखा हुआ है नेगेटिव, ठीक है। तो यहाँ पे हम कुछ इस प्रकार से कनेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर हमने नेगेटिव टर्मिनल का और दोस्तों ये हमारा पॉजिटिव टर्मिनल को कुछ इस प्रकार से कनेक्ट किया है। लेकिन दोस्तों हमारा जो कंटिन्यूटी है वो हमारा अच्छे तरीके से नहीं आ रहा है, ठीक है, अच्छे तरीके से नहीं बल्कि बिल्कुल भी हमारा कंटिन्यूटी पर नहीं आ रहा है। तो यानी कि दोस्तों हमारा ये जो स्पीकर का कॉइल है वो यानी कि ख़राब हो सकता है, या फिर दोस्तों हमारा ये जो टेंसिल वायर है, ठीक है, ये यानी कि जो स्पीकर में लगता है ना ये वाला वायर, ठीक है, ये आप लोग देख सकते हो, ये अंदर में ये वाला जो वायर लगा होता है, ठीक है, ये जो ऊपर नीचे होता है, जैसा कि आप लोग देख सकते हो कि हमारे वूफर में भी लगा हुआ है। तो उस तरह से हो सकता है कि ये हमारा वायर भी ख़राब हो, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों हमें करना कुछ भी नहीं है। सबसे पहले हमें इसका रिंग, जो हमारा स्पीकर का जो दोस्तों हमारा रिंग होता है उसको हमें खोलना होगा। एंड दोस्तों ये हमारा कॉइल यानी कि जो कोन है उसको खोलने से पहले यहाँ पर हम क्या करेंगे कि यहाँ पर हम थोड़ा सा सोल्डरिंग यानी कि सोल्डरिंग आयरन से कुछ इस प्रकार से सोल्डरिंग लगा लेंगे, ठीक है। और इसको लगाने से क्या होगा दोस्तों कि इसका जो टेंसिल वायर है, ठीक है, ये जो हमारा वायर है इसके अंदर वो, ठीक है, तो हमारा वो इसमें निकल जाएगा, ठीक है। निकलने के बाद दोस्तों हमें इसको खोलने में आसानी होगी इसके कोन को। तो सबसे पहले हम इसमें जो रिंग लगा हुआ है उसको हम खोल लेंगे। एंड दोस्तों उसके बाद दोस्तों हम यहाँ पे सोल्डरिंग की मदद से सोल्ड कर लेंगे। एंड दोस्तों इसका कॉइल को आराम से निकाल सकते हैं, क्योंकि दोस्तों इसके स्पाइडर में तो आप लोग देख ही सकते हो कि यहाँ पे दोस्तों हमारा ग्लू जो है अच्छे से यहाँ पर यानी कि बहुत बुरी तरीके से निकल चुका है। तो इसलिए हमें यहाँ पर इसको खोलने की ज़रूरत नहीं है, ये हमारा वैसे भी निकल जाएगा। एंड दोस्तों इसको लगाने के बाद हम यहाँ पर अच्छे से ग्लू लगा के इसको टाइट कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम इसको खोलते हैं। तो दोस्तों अभी तो आप लोग देख सकते हो कि मैंने इसको बड़ी ही मुश्किल से इसका जो ये वायर था, ठीक है, इसको मैंने सोल्डरिंग आयरन की मदद से सोल्ड करके यहाँ से निकाल लिया है। एंड दोस्तों अभी मैं यहाँ पर मल्टीमीटर से आपको कंटिन्यूटी टेस्ट करके दिखाता हूँ, ठीक है। हो सकता है दोस्तों ऐसा दोस्तों मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि दोस्तों हो सकता है कि ये जो हमारा कनेक्टर है यही हमारा ख़राब हो जाए, ठीक है। तो इसलिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैं डायरेक्ट यहाँ पर लगा के देखता हूँ, ठीक है। अब देखते हैं कि यहाँ पर कुछ इस प्रकार से ये हमारा कंटिन्यूटी पर वर्क करता है या फिर नहीं। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये हमारा अच्छे से वर्क कर रहा है, ठीक है, ये हमारा कंटिन्यूटी पर अच्छे से चल रहा है, ठीक है। तो अभी मैं यहाँ पर भी कनेक्ट करके एक बार दिखता हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पर दोस्तों अभी भी नहीं दिखा रहा है, लेकिन दोस्तों जैसे ही मैंने यहाँ पर इसको थोड़ा ज़्यादा प्रेस किया था, ये जो वायर है ये शायद अंदर से लगा है, एक सेकंड,
यहाँ पे दोस्तों मैंने इस वायर को जैसे ही थोड़ा ज़्यादा प्रेस किया था, ठीक है। ये देखिए दोस्तों, अच्छे से लगा के आपको मैं दिखाता हूँ, ठीक है। एक सेकेंड, यहाँ पे दोस्तों ये हल्का हल्का सा रीडिंग दिखा रहा था। खैर कोई बात नहीं दोस्तों, हमें तो ये मतलब इसको निकाल देते हैं, ठीक है। उसके बाद हमें पता चल जाएगा कि हमारा अच्छे से वर्क कर भी रहा है या फिर नहीं। तो यहाँ पर दोस्तों मैं इसको निकालने के लिए कुछ इस प्रकार से टेस्टर का मदद यानी कि टेस्टर की हेल्प ले रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैंने इसको अलग कर लिया है अच्छे तरीके से। बाकी दोस्तों देखते हैं कि हमारा इसको निकाल लेते हैं, उसके बाद हम देखते हैं, ठीक है। तो हम कुछ इस प्रकार से इसको निकालेंगे दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे आप लोग देख दो, ठीक है। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा निकाल लिया था, लेकिन फिर सोचा कि नहीं, आपको भी फिर से दिखा देना चाहिए कि हमारे किस तरह से निकल रहा है, ठीक है। तो जिस प्रकार से करके मैं यहाँ पर पूरा का पूरा निकाल लेता हूँ। और दोस्तों इसमें ग्लू भी लगा हुआ है। एंड दोस्तों आप थोड़ा सा ट्राई करना कि ये कुछ इस प्रकार से बीच में यानी बीच से क्रैक ना हो, ठीक है। जैसे कि आप लोग देखते हो यहाँ पर ये हल्का सा हो गया है, ठीक है, लेकिन ये पूरा ना टूटे, आपको उसी तरीके से ट्राई करना है, ठीक है। तो अभी मैं फटाफट से इसको निकाल लेता हूँ एंड उसके बाद मैं इसका फ़ोन भी निकाल लेता हूँ डायरेक्ट, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि मैंने इसके यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पर मैंने इसके रिंग को निकाल लिया है। एंड दोस्तों ये हमारा 2 पीस में यहाँ पर कन्वर्ट हो चुका है, ठीक है, यानी कि 2 टुकड़ों में यहाँ पर ये हमारा बट चुका है। तो चलिए यहाँ पर मैं इसको निकाल देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों को मैं दिखा देना चाहूँगा कि यहाँ पे दोस्तों हमारा थोड़ा सा यहाँ पर ये लगा हुआ था, ठीक है, यानी कि ये हमारा कुछ इसी प्रकार से लगा हुआ था। जैसे मैं इसको निकाल रहा था ये भी हमारा कुछ इस प्रकार से हो गया था, ठीक है, यानी कि ये भी हमारा यहीं से निकल जाता। तो यहाँ पर एक काम करते हैं, मैं आपको आपके ही सामने डायरेक्ट इसको खोलता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर अभी आप लोग देख सकते हो, इसको आपको बिल्कुल संभल कर धीरे धीरे करके इसको खोलना है। तो यहाँ पर इसको खोलने के लिए यहीं पर मैं टेस्टर का यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। आप भी टेस्टर का यूज़ करना, ठीक है। और दोस्तों बिल्कुल धीरे धीरे आपको करना है ताकि हमारा बिल्कुल सेफ तरीके से निकल जाए, ठीक है। और आप चाहे तो हाथ का यूज़ कर सकते हैं अगर आपको वैसी कुछ मतलब ज़रूरत हो, ठीक है। ये फ्रेंड्स ये जो है हमारा ये काफ़ी ज़्यादा हार्ड होता है, ठीक है। तो चलिए इसको मैं एक काम करता हूँ दोस्तों, यहाँ पर आप लोग देख दो कि इसके कोने कोने पर जहाँ पर रिंग लगा हुआ था कुछ इस प्रकार का, वहाँ पर आप लोग अगर ध्यान से देखो तो वहाँ पर कुछ इस प्रकार से यहाँ पर ये पर्दा हमारा कनेक्ट होकर लगा हुआ है। तो आप इसको इस तरीके से ना करके डायरेक्ट यहाँ से इसको टेस्टर की वजह से ऐसे करके यहाँ पर आप निकाल सकते हो, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर मैं आपको निकाल कर दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो जिस प्रकार से आप कर सकते हो, ठीक है। इस तरह से करोगे तो फिर थोड़ा सा रिस्क है दोस्तों कि आपका ये जो टेस्टर ये इस तरह से होकर डायरेक्ट इसमें लग सकता है, ठीक है। और इससे और अगर ऐसे लगेगा तो फिर ये हमारा होल भी हो सकता है। तो इसलिए आपको थोड़ा सा संभल कर इसको करना है। बाकी दोस्तों आप चाहे तो पेपर कटर का भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन दोस्तों जैसे आप अगर करोगे तो फिर हो सकता है कि दोस्तों आप इसको वापस दोबारा ना लगा पाओ, ठीक है। तो इसी वजह से दोस्तों इसको मैं ऐसे करके यहाँ पर लगा देता हूँ, यानी कि दोस्तों निकाल देता हूँ। एंड दोस्तों वैसे भी दोस्तों बहुत से लोग क्या करते हैं, ऐसे ही इसको पेपर कटर की मदद से निकाल लेते हैं और उसके बाद क्या करते हैं, ग्लू लगा लेते हैं, ठीक है। ग्लू लगाने से भी हो जाता है दोस्तों, लेकिन दोस्तों ऐसा कभी कभार होता है, क्योंकि अगर हम इसको कुछ इस प्रकार से लगाएंगे तो फिर हो सकता है कि जैसे धीरे धीरे हमारा ये जो स्पीकर ये कुछ इस तरह से हो के धीरे धीरे वो हमारा निकल सकता है, वो जो ग्लू होता है वो, ठीक है। तो ऐसे हमें नहीं करना चाहिए। अभी मैं इसको अच्छे से निकाल देता हूँ और उसके बाद मैं आपको बोलूँगा कि मैंने इसको किस तरह से अच्छे से निकाला था, ठीक है। तो अभी मैं फटाफट से इसके जो यहाँ पर राउंड है तो उसको मैं ग्लू मतलब हटा लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि मैंने इसको निकाल लिया है, ठीक है। इसका ये वाला ऊपर वाला पार्ट को भी मैंने यहाँ से निकाल लिया है और दोस्तों यहाँ पर भी मैंने इसको निकाल लिया है। और दोस्तों मैंने पूरी कोशिश की है कि मैं यहाँ पर बिल्कुल जड़ से निकाल सकूँ, लेकिन दोस्तों कहीं पर दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि ये हमारा छूट गया है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसको निकालने से पहले आपको एक बार दिखा देता हूँ, ठीक है, कि ये हमारा कंटिन्यूटी पे है, ठीक है दोस्तों। अभी मैं इसको निकाल देता हूँ, ठीक है। ये हमारा निकल चुका है, ठीक है। एंड दोस्तों ये इसका कॉइल है, आपको ठीक है, हमारे इस चैनल पर पहली बार हम आपको दिखा रहे हैं कि स्पीकर के अंदर कुछ इस प्रकार का, ठीक है, होता है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये इसका स्पाइडर है। तो दोस्तों जैसे ही हमारा स्पीकर मूव करता है उसी के साथ साथ दोस्तों ये हमारा स्पाइडर भी इस तरह से मूव करता है, ठीक है, कुछ इस प्रकार से। और दोस्तों स्पाइडर का भी होना यहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है हमारे इस कॉइल को सेट करके रखने के लिए, ठीक है। तो अभी हम फटाफट से क्या करेंगे कि अभी हम यहाँ से इसको कुछ इस प्रकार से चेक करके आपको दिखाते हैं, ठीक है। तो जिस प्रकार से हम यहाँ पर इसको लगाते हैं
और इसका ये बना हमारा नेगेटिव वाला टर्मिनल को कुछ इस प्रकार से। एक सेकंड में आपको फिर से दिखा देता हूँ, ठीक है। ये हो रहा है हमारा दोस्तों। अब मैं आपको इसको लगा के दिखाता हूँ। ये हमने यहाँ पे लगाया जहाँ पर सोल्डर हुआ था। तो यहाँ पर अभी आप लोग देखते हो कि बिल्कुल भी रीडिंग यहाँ पर नहीं दिखा रहा है। तो इसका मतलब ये हमारा साफ पता चल जाता है कि हमारा इसमें यहाँ पे दोस्तों प्रॉब्लम है, ठीक है। ये हमारा कॉइल दोस्तों बिल्कुल भी ख़राब नहीं है, ठीक है। हमारा ख़राब है दोस्तों ये वाला पार्ट, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देखते हो कि यहाँ पे अगर हम इसको गौर से देखेंगे तो यहाँ पे हमारा इस एक छोटा सा मतलब पतला सा वायर गया हुआ है यहाँ से, ठीक है। और दोस्तों ये वाला वायर हमारा यहाँ से टूट चुका है। तो इसी वजह से दोस्तों हमारा यहाँ पर मल्टीमीटर पर कंटिन्यूटी पर रीडिंग नहीं आ रहा है, ठीक है। वरना दोस्तों और हमारा कोई भी इसमें प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पर अभी हमें सबसे पहले इसको निकाल लेना है कुछ इस प्रकार से, ठीक है। और देखते हैं दोस्तों यहाँ पर आप लोग देखते हो कि ये भी हमारा थोड़ा सा यहाँ से लूज़ है, ठीक है। तो अभी हम क्या करेंगे कि सबसे पहले इसको निकाल लेते हैं अच्छे से, ठीक है। हम इसको निकालते हैं। यहाँ पर दोस्तों हम एक काम कर सकते हैं, यहाँ पर ये देख सकते हो कि ये हमारा कुछ इस प्रकार से निकल भी गया है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे कि सबसे पहले यहाँ पर इसको टेस्ट करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले हम कुछ इस प्रकार से इसको देखेंगे कि यहाँ पर हमारा जो ये वायर है ये हमारा इसमें अच्छे तरीके से लगा भी हुआ है या फिर नहीं। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि ये हमारा जो वायर है ये हमारा अच्छे तरीके से यहाँ पे लगा हुआ है। लेकिन दोस्तों मुझे लगता है कि ये वाला वायर जो है ये हमारा टूट गया है, ठीक है। तो अभी हम फटाफट से इस वाले वायर को अच्छे तरीके से यानी कि सोल्डिंग कर लेते हैं एंड दोस्तों उसके बाद ये हमारा बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों अभी मैं फटाफट से इसको निकाल के आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर मैं बिल्कुल सही था। यहाँ पे दोस्तों आप लोग अगर ध्यान से देखोगे, ठीक है, यहाँ पर मैं आपको जूम करा के दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि एक वायर दोस्तों हमारा यहाँ पर लगा हुआ है अच्छे तरीके से। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि ये हमारा एक वायर है जो कि यहाँ पर लगा हुआ नहीं है, यानी कि टूट चुका है, ठीक है। और दोस्तों इसी की वजह से ये हमारा वर्क नहीं कर रहा था। तो एक बार हम क्या करते हैं कि मल्टीमीटर को यहाँ पर दोस्तों कनेक्ट करके देखते हैं कि हमारा अच्छे तरीके से काम कर भी रहा है या फिर नहीं। और दोस्तों अगर हमारा ये कॉइल सही होगा तो फिर हम क्या कर सकते हैं कि यहाँ पे दोस्तों इस वायर को हम क्या करेंगे कि सोल्डरिंग की मदद से सोल्ड कर लेंगे अच्छे तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पर अभी हम फटाफट से इसको लगाते हैं, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों मुझे लगता है कि हो जाएगा बिल्कुल सही। तो यहाँ पे जी हाँ दोस्तों बिल्कुल यहाँ पे रीडिंग दिखा रहा था। एक सेकेंड आपको मैं दिखाता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों हाँ दोस्तों ये देखिए दोस्तों रीडिंग दिखा रहा है दोस्तों। लेकिन दोस्तों साउंड अभी इसमें नहीं हो रहा है क्योंकि दोस्तों हो सकता है कि हमारा अच्छे तरीके से नहीं लगा हो, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार से हम करते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि रीडिंग आ रहा है। यहाँ पर मैं आपको मल्टीमीटर को कुछ इस तरीके से दिखाता हूँ, ठीक है। यहाँ पर एक सेकेंड मैं कुछ इस प्रकार से इसको रख के आपको दिखाता हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैं फोकस करता हूँ अच्छे से ताकि आपको दिखे कि हमारा यहाँ पर रीडिंग आ रहा था, ठीक है। भले ही इसमें साउंड ना आ रहा हो, यहाँ पर मैं अच्छे से दिखाता हूँ। ये आप लोग देख सकते हो कि रीडिंग अच्छे से आ रही है। तो इसको एक बार मैं अच्छे से प्रेस करके आपको दिखाता हूँ। लेकिन दोस्तों ज़्यादा हम प्रेस नहीं कर सकते क्योंकि अगर हम ज़्यादा प्रेस करेंगे तो फिर हो सकता है कि इसका जो शेप है वो हमारा ख़राब हो। ये देखिए, ठीक है। तो यहाँ पर ही हमारा अच्छे से रेडी हो जाएगा अगर हम इसको सोल्डरिंग आयरन की मदद से सोल्ड कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए अभी हम फटाफट से इसको सोल्ड कर लेते हैं। भाई साहब इतनी मेहनत की मैं आपको क्या ही बताऊँ। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि इतनी मेहनत करने के बाद जाके यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि मैंने कुछ इस प्रकार से इसको लगा लिया है। एंड दोस्तों आपको मैं बताता हूँ इसको मैंने कहाँ से लाया, ठीक है। यहाँ पर मैंने कुछ इस प्रकार के एक वायर का यूज़ किया है दोस्तों। यहाँ पर मैंने एक वायर को ले आके कुछ इस प्रकार से सबसे पहले मैंने यहाँ पे जो कॉपर वाला वायर दोस्तों उसको मैंने कुछ इस प्रकार से यहाँ पर जो हमारा सीजर होता है उसकी वजह से थोड़ा स्क्रैच करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हमारा कॉपर की जो कोटिंग होती है उसको मैंने हटा दिया है। एंड दोस्तों आपको एक गलती बिल्कुल भी नहीं करना है दोस्तों। यहाँ पर आपको कभी भी जो आग लेकर इसको आप अगर सोच रहे हो कि नहीं मैं इसको माचिस की तिल्ली से इसको आग अगर लगाऊंगा तो फिर हो सकता है कि इसका जो इंसुलेशन है यानी कि जो कोटिंग है वो हमारे हट जाएगा। तो ऐसा नहीं है दोस्तों। यहाँ पर आग अगर आप लगाओगे तो हो सकता है कि ये वाला कॉइल भी हमारा जल सकता है, ठीक है। तो ऐसा बिल्कुल भी मत करना। आपको कुछ भी नहीं करना दोस्तों, बिल्कुल सिंपल है दोस्तों। आपको इस तरह से इसको स्क्रैच कर देना है, आपका जो कोटिंग है वो हमारा हट जाएगा, ठीक है दोस्तों। अभी मैं आपको मल्टीमीटर से दिखाता हूँ कि हमारा अच्छे से वर्क कर भी रहा है या फिर नहीं, ठीक है। तो बहुत ही अच्छी बात है दोस्तों कि ये हमारा अच्छे से वर्क कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर अभी मैं इसको कनेक्ट करके आपको दिखाता हूँ। एक सेकंड, पता नहीं क्यों कैमरा बार बार ब्लर हो रहा है, ठीक है। तो इसको मैंने फोकस कर लिया है। अभी मैं आपको एक बार इसको लगा के दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों,
यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि बहुत अच्छी तरीके से ये हमारा अब वर्क कर रहा है। तो चलिए दोस्तों, अभी हम क्या करते हैं कि इसको बहुत ही सावधानी के साथ इसको अंदर रखते हैं। एंड दोस्तों यहाँ पर ये वाला जो वायर है दोस्तों, उसको मैंने हटा लिया है, ठीक है। एंड दोस्तों अब हम इसकी कोटिंग को हटा के यहाँ पर सोल्डरिंग कर लेंगे। जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने जैसे यहाँ पर सोल्डरिंग आयरन की मदद से सोल्ड किया है, वैसे ही मैं यहाँ पर भी कर लेता हूँ। बाकी दोस्तों ये वाला वायर दोस्तों बिल्कुल सही है अपनी जगह पर। और दोस्तों ये वायर की खास बात ऐसी है, ठीक है, यानी कि ये है कि ये कितनी बार भी ऐसे हो, लेकिन दोस्तों ये वायर कभी टूटता ही नहीं है। कि हाँ, हो सकता है कि अब हमारा बहुत ज़्यादा एज हो जाए तो उसके बाद ये हमारा टूट सकता है, लेकिन दोस्तों अभी हमारा ये फिलहाल बिल्कुल भी नहीं टूटने वाला है, यानी कि बिल्कुल अच्छा है, ठीक है। तो चलिए अभी हम फटाफट से इसके कॉइल को यहाँ पर निकाल के अच्छे तरीके से इसको लगाते हैं। तो यहाँ पर अभी आप लोग देख सकते हो कि मैंने इसको अच्छे तरीके से लगा लिया है। एंड दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि ये हमने यहाँ पर सोल्डरिंग की मदद से यहाँ पर सोल्ड भी अच्छी तरीके से कर लिया है इन दोनों वायर को, ठीक है। और अभी मैं आपको एक बार फिर से कंटिन्यूटी पर इसको चेक करके दिखा देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या करने वाला हूँ, ये देखिए दोस्तों, अभी ये हमारा दोस्तों बहुत अच्छी तरीके से काम करेगा। ये देखिए दोस्तों, एक सेकेंड इसको लगाते हैं एंड ये देखिए, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको एक बार फिर से दिखा देता हूँ। ये हमने कुछ इस प्रकार से लगाया, हाँ, यहाँ पर मैंने कुछ इस प्रकार से लगा के, ठीक है, एक सेकेंड, ठीक है दोस्तों, बिल्कुल परफेक्ट है दोस्तों, कोई भी दिक्कत इसमें नहीं आ रही है। तो अभी हमें सबसे पहले क्या करना है कि यहाँ पर ग्लू लगा के सबसे पहले इसको अच्छे से हमें फिक्स कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर हम ग्लू लगा लेंगे एंड ग्लू लगाने के बाद ये हमारा अच्छे तरीके से फिक्स हो जाएगा। एंड उसके बाद हम इसके कोन को ठीक करने की कोशिश करेंगे एंड उसके बाद हम इसको लगाएंगे। तो चलिए दोस्तों, अभी मैं फटाफट से इसको ग्लू लगा के सुखा लेता हूँ। तो गाइस अभी आप लोग देख सकते हो कि मैंने इसको फेविकोल की मदद से अच्छे तरीके से इसकी कॉइल को लगा लिया है। एंड दोस्तों आप भी फेविकोल का ही यूज करना, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि मैंने चारों ओर से अच्छे तरीके से इसको लगा लिया है, ठीक है। और दोस्तों मैंने इसके पेपर कोन को भी थोड़ा सा सेट कर लिया है, लेकिन दोस्तों अभी तक मैंने इसमें कुछ इस तरह से यहाँ पर फेविकोल भी नहीं लगाया। लेकिन दोस्तों अभी मैं फटाफट से इसमें भी लगा लेता हूँ। एंड दोस्तों इसके वायर पर भी मैं थोड़ा थोड़ा फेविकोल लगा लूँगा, ताकि ये जो वायर है ये हमारा और भी मजबूती से लग जाए, ठीक है। एंड दोस्तों उसी तरह से मैं यहाँ पर सामने पर भी लगाऊंगा, लेकिन दोस्तों सामने नहीं लगाएंगे, सबसे पहले हमारा ये कॉइल सूख जाने देते हैं एंड उसके बाद दोस्तों हम बाकी का काम भी पूरा कर लेंगे। तो अभी आप लोग देख सकते हो कि मैंने इसके कॉइल को अच्छे तरीके से सुखा लिया है, ठीक है। और दोस्तों इसके वायर पर भी मैंने थोड़ा थोड़ा फेविकोल लगा लिया है, ठीक है। तो अभी हम फटाफट से इसको अपने स्पाइडर पर लगाते हैं, ठीक है। तो अभी हम फटाफट से इसके स्पाइडर पर इसको यानी कि इसके कॉइल को अच्छे तरीके से फिट करते हैं, ठीक है। तो अभी आप लोग देख सकते हो कि बिल्कुल परफेक्ट तरीके से हमने इसको लगा लिया है और अच्छी तरीके से इसमें ग्लू भी लग चुका है, ठीक है। एंड दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि इसकी कॉइल के अंदर थोड़ा सा भी ग्लू नहीं गया है। एंड दोस्तों ये हमारा बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पर हमारा नीचे इस तरह से प्रेस हो पा रहा है। तो यहाँ पर अभी हमें सबसे पहले अभी हमने इसको रख दिया है, ठीक है। एंड दोस्तों अभी हम क्या करेंगे कि इसके जो कॉइल है उसके साइड में भी हम इसको लगा लेंगे। एक्चुअली में दोस्तों हमें इसके कॉइल को पहले निकालना चाहिए था, ठीक है। ये वाला जो कोन है उसको हमें निकालना नहीं चाहिए था, हमें डायरेक्ट इसको ही निकाल लेना चाहिए था, या फिर हम इसको कट करके यहाँ से निकाल सकते थे। लेकिन दोस्तों प्रॉब्लम इसमें इसके कोन में यहाँ पे जो हमारे
जो हमारे इसके अंदर वायर है, ठीक है, टेंसिल वायर, तो यहाँ पर थोड़ी सी प्रॉब्लम थी, तो यहाँ पर इसलिए हमने इसको निकाला। ठीक है, आप भी चाहो तो इस तरीके से निकाल सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन दोस्तों अगर आपके कोन में यहाँ पर थोड़ी सी प्रॉब्लम हो, जैसे कि यहाँ पर हुई है, ठीक है, अगर वैसी वाली प्रॉब्लम है तो फिर आप इसको निकाल सकते हो, या फिर आप डायरेक्ट इसके कॉल को ही निकाल के यहाँ पर सेट कर सकते हो। ठीक है, तो अभी हमने तो इसको निकाल लिया, तो अभी हमें इसको सिंपली यहाँ पर फेविकोल की मदद से अच्छे तरीके से लगा लेना है। ठीक है, एंड दोस्तों यहाँ पर भी हमें थोड़ा सा फेविकोल लगाना होगा, एंड दोस्तों इसके ऊपर वाला कवर को भी हम लगा लेंगे। तो चलिए अभी हम फटाफट से इसमें लगा लेते हैं इस फेविकोल को, एंड उसके बाद दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ, एंड उसके बाद दोस्तों हम इसके ऊपर रिंग भी लगा लेंगे। तो यहाँ पर अभी आप लोग देख सकते हो कि मैंने कुछ इस प्रकार से इसमें ग्लू को लगा लिया है। ठीक है, यानी कि फेविकोल को। तो अभी आप लोग देख सकते हो कि मैंने इसको कुछ इस प्रकार से कर लिया है। तो अभी हम क्या करेंगे, इसके ऊपर एक ही किताब रख लेंगे, ठीक है, जिसके कारण ये हमारा अच्छी तरीके से फिट हो जाएगा। और उसके रिंग को भी मैंने अच्छी तरीके से लगा लिया है फ्रेंड्स। तो अभी हम फटाफट से वेट करते हैं इसके सूखने के लिए। तो अभी मैं फटाफट से यहाँ पर भी थोड़ा ग्लू दे देता हूँ, और दोस्तों इसके ऊपर वाले कवर को भी मैं अच्छे से लगा लेता हूँ, और इसको सुखाने के बाद मैं आपको डायरेक्ट दिखाता हूँ। तो यहाँ पर हमने ग्लू लगा लिया है, और अभी हम वेट करते हैं इसके सूखने का। A few moments later. तो दोस्तों अभी आप लोग देख सकते हो कि मैंने इसके ग्लू को सुखा लिया है अच्छी तरीके से। ठीक है, और इसके जो वायर थे उसको भी अच्छी तरीके से कनेक्ट कर लिया है। तो चलिए दोस्तों अभी हम फटाफट से इसकी टेस्टिंग करके देखते हैं। तो दोस्तों अभी आप लोग देख सकते हो कि मैंने कोई भी यहाँ पर चेंजेस नहीं किया है। ये हमारा वही वाला स्पीकर है, ठीक है, ये हमारा वही स्पीकर है। और यहाँ पर दोस्तों हमने कुछ इस प्रकार से इसको कनेक्ट कर लिया है, एंड दोस्तों मैंने इसको लैपटॉप से कनेक्ट कर लिया है, मतलब। और आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि मैंने NCS सॉन्ग को यहाँ पर रखा हुआ है। तो अभी हम चलिए फटाफट से इसको प्ले करके मैं यहाँ पर आपको सुनाता हूँ। ठीक है, तो चलिए इसको प्ले करते हैं। यहाँ पर मैंने कुछ इस प्रकार से इसको प्ले कर लिया है। चलिए दोस्तों अभी मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर दोस्तों मेरे पास एक खाली बॉक्स है, ठीक है, उसको मैं यहाँ पर इसके ऊपर रख के देखता हूँ। दोस्तों इसकी आवाज़ काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है। तो यहाँ पर मैंने इसको बंद कर लिया है, और अभी आप लोग देख सकते हो कि कितना ज़्यादा दोस्तों लाउड है। ठीक है, ये बहुत, यानी कि पहले से भी ज़्यादा लाउड हो चुका है दोस्तों। एंड हमारा ये फाइनली बिल्कुल रेडी हो चुका है। आप इसका यूज़ डेफिनेटली इसको आप इस तरीके से ठीक करके यूज़ कर सकते हो। हालांकि दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पर दोस्तों थोड़ा ग्लू अभी हमारा सूखा नहीं हुआ है, लेकिन दोस्तों ये हमारा कल को बहुत अच्छे तरीके से सूख चुका हुआ। ठीक है, तो अभी हम इसको थोड़ा सा रख देते हैं। ठीक है, लेकिन दोस्तों अभी हमारा ये बिल्कुल फाइनली कंप्लीट हो चुका है। और आप लोग देख सकते हो सिंपल से एक छोटे से वायर की मदद से यहाँ पर मैंने इसको बहुत ही अच्छे तरीके से लगा लिया है। एंड दोस्तों आपको ये कि वीडियो जरूर से अच्छी लगी होगी, इसलिए प्लीज़ यार लाइक जरूर से कर देना, और चैनल पर नया हो तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब तो जरूर से ही मतलब करके जाना, ताकि आपको ऐसी ही वीडियोज़ हमेशा हमारे इस चैनल पर मिलती रहे। तो दोस्तों आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक जरूर से कर देना, चैनल पर नया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब तो जरूर से कर देना। बाकी दोस्तों अगर आपका कोई डाउट है तो वह आप हमेशा यहाँ पर हमारे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो, मैं उसका रिप्लाई आपको दे दूँगा, या फिर उसके ऊपर एक वीडियो भी बना दूँगा। और अगर आपको फिर भी यहाँ पर आपको लगता है कि नहीं ये फेक है, तो आप वीडियो को फिर से दोबारा देख सकते हो। कोई भी फेक नहीं है दोस्तों, आपको मैंने लाइव प्रूफ के साथ इसको लैपटॉप से कनेक्ट करके आपको चला के दिखाया है।
तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, तो प्लीज़ लाइक जरूर से कर देना। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि आगे आपको ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हमारे इस चैनल पर हमेशा मिलती रहेगी। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। तो देखिए दोस्तों, वीडियो भी खत्म नहीं हुआ है। यहाँ पे आपको मेरा एक लोगो दिख रहा होगा, उसके ऊपर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे एक अच्छा सी वीडियो है, उसके ऊपर क्लिक करके उस वीडियो को भी वॉच जरूर से कर लेना।